الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا ومولانا إمام الأنبياء وسيد الأنبياء وخاتم النبيين باليقين محمدا باليقين محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ورفعنا لك ذكرك فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه فقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
الْمُبِينَ جنابِ رحمتُ للعالمین کا شان فہم و گمان سے بلند ہے خدا کا انتخاب انتخاب لاجواب نگاہِ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ حضور آئے تو ساتھ کیا کیا نعمت لے کے آئے ہیں اخوت علم و حکمت آدمیت لے کے آئے ہیں کوئی صدیق سے پوچھے صداقت کس سے حاصل کی عمر ہے ان کے شاہد وہ عدالت لے کے آئے ہیں کہا عثمان نے میری سخاوت ان کا صدقہ ہے شہادت وہ شجاعت لے کے آئے ہیں خدا نے خود رحمت للعالمین ہے ان کو فرمایا قسم اللہ کی وہ رحمت ہی رحمت لے کے آئے ہیں پیارے ہیں صحابہ گر چاند محمد ہے تو ستارے ہیں صحابہ اسلام کی عظمت کے مینارے ہیں صحابہ چاند کے تابندہ ستارے ہیں صحابہ مٹ کر ناموس مصطفیٰ پر یہ سبق ہم کو دے گئے کہ ہے وہی مومن جو اس نام پہ مٹتا رہے بغض جس میں سینے میں ہو پٹتا رہے رہنما اکرام اور میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں میری قابل عزت ماں اور بہنوں یہ مدرسے کا پروگرام ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا عنوان ہے میں بھی اسی غرض سے حاضر ہوا ہوں مگر نہ سوا دو ماہ ہو گئے ہیں مجھے سخت بہار اور میری سانس والی نالی کے اندر زخم ہے سات جمعے میں نہیں پڑھا سکا اپنی مسجد میں لیکن بار بار شبیر صاحب نے کہا میں کیا حاضری کے لیے آیا ہوں اگر اللہ کریم نے
कुछ कहने की तफीक दी, वरना मेरे हालात नहीं है सही, तो चंद गुजारिशात आपके सामने करूँगा, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। ये मदारस इस्लाम की छावनियाँ हैं। जिस तरह मुल्क की जोग्राफी सरदों की छावनी होती है, फौज होती है, अगर जिस तरफ से दुश्मन हमला करे वो दफा करते हैं। मदारस जो है ये दीन के मामले में जिस तरफ से भी कोई हमला करता है दीन इस्लाम पे, ये उसका दिफा करते हैं। हम नहीं समझते कि ये लोग क्या हैं। रवायात उलमा से सुना है कि जब कोई बच्चा या बच्ची अपने घर से निकलता है दीन सीखने के लिए, अभी उसने पढ़ा कुछ नहीं है, मुल्क पे आया हुआ अजाब अल्लाह करीम ख़त्म कर देते हैं। आज हम बड़ा एहसान करते हैं कि हमने बोरी दाने दिए, हमने ये किया वो किया, भाई अल्लाह करीम इन लोगों की बरकत से हमें दे रहा है। किसी के बारे में नहीं लिखा फलां पीर के पांव के नीचे आसमानी फरिश्ते पाल बिछाते हैं, मुफ्ती साहब के पांव के नीचे पाल बिछाते हैं, पीर साहब के पांव के नीचे पाल बिछाते हैं। हदीस में ये लिखा है कि वो बच्चा और बच्ची तो दीन हासिल करने के लिए घर से निकलता है, तोतरी जबान है, फटे पुराने कपड़े हैं, जूता टूटा हुआ है, लेकिन उसके पाँव के नीचे अल्लाह के नूरानी फरिश्ते अपने पर बिछाते हैं। हम नहीं समझते, हमें दुनिया के माल का पता है। आप देखते हैं जो बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, इंग्लिश स्कूल में माँ ने वैसे 11 बजे उठना होता है, सरगी वाले उठ के वह नाश्ता तैयार कर दिए, फिर मां सो जाए। शाम को रात को सोने से पहले रोजाना उसके कपड़े धोती है, लेकिन जिसने उंगली पकड़ के जन्नत में लेके जाना उनकी टोपी भी नहीं धोनी नसीब आ गई। हमारे बच्चे जाते हैं ना, या बेचारे आते हैं, टोपी भी गंदी होती है, क्योंकि कदर नहीं है। वो दुनिया का मामला सामने है। एक उस्ताद साहब थे, वो बच्चों को जब पढ़ाते ना तो कहते हैं मसला 5000 का है, 10000 का है, 20000 का है। मेरे बाप बुद्धू शकीना सी, उसकी जुटी टूट गई, गया मोची को, उन्होंने कहा गांड दे, उन्होंने कहा पैसा लिया, उन्होंने कहा पैसा नहीं, 10000 वाला मसला सुनाना के मौल साहब, उन्होंने 10000 वाला मसला नहीं चाहिए, पैसा चाहिए। गया वापस ता जी, वो तो पैसे च नहीं लेंदा, तुम 10000 की गल कर दो, उन्हें मोती दिता, उन्हें कहा जाओ, वो बंदा बर्तन बेच दिया, उनका प्याला दे, उन्हें कहा मौली साहब ये सुराख ही नहीं, मैं गधे से गल पा लेंदा, मैं मोती नू की करना, और मैं फलां बाजार के अंदर जा। जब वहाँ गया, वो वहाँ लोगों को उसकी कीमत का पता था, किसी ने कहा 50000, किसी ने कहा 60000, किसी ने कहा 70000, एक बंदा चंगा भी सी, उन्हें आखा यार एदी कीमत असी नहीं दे सकते, कोई बादशाह देगा। तो मेरे दोस्तों, ये जो दीन है, आज ये जो बच्चे हैं, इसकी कदर का पता चलेगा कल मरने के बाद, आज नहीं है। आज तो मैं उनका ही है कि ये पढ़ेगा, डीसी बनेगा, एसएचओ बनेगा, पटवारी बनेगा, एमएलए बनेगा, एमपीए बनेगा, वजीर बनेगा। लेकिन याद रखो, दुनिया में भी पता चल जाता है कि पिछली अठाई को मेरी बीवी का जनाजा था, हजारों की तादाद में उलमा थे, मुझे एक आदमी कहने लगा देखो चौधरी रहमान खलोता है तो उन्हें सलाम कोई नहीं लेंदा, तो लुधियानवी साहब वाल जाकर सारे लोग दौड़ दौड़ के मुसाफा कर रहे हैं। ये दुनियादार है, वो दीनदार है, ये बेताज बादशाह है। उलमाए कराम
बेताज बादशाह है, लेकिन होए आलम अकीदा दुरुस्त हो कि सब कुछ करने वाला अल्लाह है, इस मदरसे को चलाने वाला अल्लाह है, इन बच्चों की कामयाबी अल्लाह की हाँ है, दुनिया पर ख्याल ना रखे। अगर दुनिया पे रखे गया चौधरी साहब बह दे के मेरा मदरसा चलेगा, फिर नहीं, अल्लाह पे हो कि ये उसका दीन का काम है। हम तो खुश नसीब हैं कि अल्लाह हमसे ये काम ले रहा है। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह हमारे बड़े बुजुर्गों में थे, उनके पास एक आया, उसने कहा था ये 5000 है, उस वक्त का 5000 आज का 5 करोड़ है। लड़का मैंने नहीं लेना, उसने कहा हजरत जी यह मरीज नहीं लभना जरा 5000 दे, फरमाया हो जा पीर भी नहीं लभना जरा वापस कर दे। हूँ तो सू 5000 देना, अगले दिन सिहार से लिख देने कि मेरे मदरसे का सरपरस्त। दोबारा मेरे दोस्तों, अल्लाह करीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमा अल कुरान वअल्लमा, तुम में से बेहतरीन वो है, वो शख्स है जो कुरान खुद सीखे और दूसरों को सिखाए। फरमाया कि जो कुरान का एक आयत पढ़ता है बगैर तर्जमे के 100 नफल पढ़ने से ज्यादा सवाब है। अगर कोई आदमी एक आयत तर्जमे के साथ सीखता है तो 1000 नफल पढ़ने से ज्यादा सवाब है। ये है इल्मे दीन। तो फरमाया कि इन्ना लहनु नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, ये मेरा जिक्र है, इसको मैंने ही नाजल किया है और मैं ही इसकी हिफाजत करूंगा क़यामत तक। वहां ये कुरान है, जितनी आसमानी किताबें आई हैं वो नाजल हुई है, लिखी लिखाई आई है, कुरान वो है तो जो एक दफा नहीं आया 23 साल के अंदर अल्लाह ने नाजल फरमाया है, जैसे हालात थे वैसे नाजल फरमाया है। फिर जिस सारी किताबें कलामुल्ला है, कुरान का ये आजाद है कि कुरान कलामुल्ला भी है, कुरान किताबुल्ला भी है। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को वक्त के बादशाह ने कहा, होते हैं ना दौर में, लेकिन मदारस हैं कि नहीं है? या मुफ्ती शीजा रहमतुल्लाह अलैह ने मदरसा बनाया था, मैं पहला तालिब इल्म था, पूरे जिले के अंदर 24 तालिब इल्म थे, आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हर बस्ती हर शहर हर मोहल्ले के अंदर मदरसा बना हुआ। ये नहीं मिल सकते। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को वक्त के बादशाह ने कहा कि कुरान मखलूक है। अल्लाह के वली ने कहा मखलूक नहीं, खुदा का कलाम है। उसने कहा क्या फरमा नहीं कहा? नहीं कहूंगा, अल्लाह का कलाम है। रौनक कोड़े मारे जाती है। एक अशरफी वर्गा मौलवी आया, उन्हें कहा मेरे कान से कह दे कि मखलूक है, मैं बादशाह नु कह देना। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने कहा तू मेरे कान में कह दे ये खुदा का कलाम है, मैं क्या तेरे दिन तेरी सिफारिश कर देंगे। कोड़े खाए, मार खाई। कहते हैं कि वो कोड़े हाथी को मारे जाते वो जंगलों में भाग छोड़ के भाग जाता, लेकिन अल्लाह को वाली कह रहा है कि कुरान मखलूक नहीं है, खालक का कलाम है, मखलूक ने खत्म हो जाना है, एक दिन आएगा सारी मखलूक खत्म हो जाएगी, फरिश्ते भी खत्म हो जाएंगे, इज़राइल भी खत्म हो जाएगा, इस्राफील भी खत्म हो जाएगा, जिब्राइल भी खत्म हो जाएगा, आवाज आएगी लिमन अल मुल्क अल यौम। आज है कोई तो बोले किधर गया मामा अफ्रीका, अमेरिका, बर्तानिया किधर गए, जो कहते थे कि हम तो जरासीम भी देख लेते। अल्लाह ने कहा दोनों सामान नजर नहीं आया, मुल्ला उमर नजर नहीं आया।
अल्लाह का वली कह रहे ना ना, आवाज आएगी आज है कोई तो बोले, लेकिन बोलेगा कौन, होएगा ही कोई नहीं। आवाज आएगी लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज कोई भी नहीं है थे, सब खत्म हो गए चले गए। आज एक ही रात है, अल्लाह की रात है, उसके सिवा कोई भी नहीं। तो मेरे दोस्तों, ये दीन जो है इसका मुहाफ़िज़ अल्लाह है। ये दीन नहीं मिट सकता, दुनिया जिस चीज की हिफाजत आज हम रो रहे हैं, निगाही हो गई, पिट रहे हैं, बर्बादी हो गई, लेकिन कभी ऐसा ही देखा किसी करने की यहाँ पे अल्लाह का ऐलान है, वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा। अल्लाह कहता जो मेरे जिक्र नु छड़ दोगे ना, मेरे हुक्म नु कानूना नु छड़ दोगे तो मैं मईशत तंग करांगा। अल्लाह कह रहा है वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन, हलाक हो जाए वो लोग जो लेते पूरा है देते कम है। अल्लाह तो तेरी हलाकत ही कह रहा, तो तू अल्लाह मैनू कामयाबी होए, मेरे खेत च बरकत आए, मेरी दुकान च बरकत आए, मेरे घर च बरकत आए, कहते अपन करतूतं वेखियां ने, लेते पूरा है देते। अल्लाह क्या कह रहा है, हम हर वक्त झूठ, मियां साहब झूठ, MP झूठ, वजीर झूठ, वजीर आला झूठ, पीर झूठ, अल्लाह की आंदा लानतुल्लाही अलल काज़िबीन, झूठों पे अल्लाह की, हम कहते हम कामयाब हो जाए। अल्लाह कह रहा है दो अज़ाब दूंगा, जब मेरे कुरान को छोड़ोगे, मेरे जिक्र पे अमल नहीं करोगे, मेरे जिक्र वाले जो जो सजाएं हैं वो नहीं दोगे, मेरे जिक्र वाला जो अमल है वो नहीं करोगे। पिछले दिनों में स्कूल ने बयान किया, बासन बासन जानते हो ना, ऐसे हाल कर वैसा, ये लोग बेईमान दीन के दुश्मन है, लेकिन सीधी सीधी रेट नहीं करते। कहने लगा सानू तालिबान वाला इस्लाम नहीं चाहिए, वो बगैर था तालिबान का इस्लाम केड़ा इस्लाम है, वो बखरा इस्लाम है उनका। सारी दुनिया ने देखा है कि पूरी दुनिया का कुफर भी आ गया, मुसलमान भी आ गए, उनके पास ईमान था तो वो जिंदा है, कायम है, सारे अपने आप को सुपर ताकत कहने वाले जलील होके चले गए। अजी सानू उन्होंने इस्लाम नहीं चाहिए, तुम्हें बेबे वाला इस्लाम चाहिए, बेनजीर वाला चाहिए, के फूफी नुसरत वाला चाहिए, जड़ी जड़ी आंदे से इस्लाम की सजाएं सादवान है। ये भी बेनसल में जुमे जगे हुए दो बंदे ऐसे ने, एक बासा एक असद मली, इन्होंने लकीर ही है नहीं कामयाबी आ रही। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह का वादी ऐलान है कि जब मेरे कुरान को छोड़ देंगे, मेरे जिक्र पे अमल नहीं होगा, मैं बे उस वक्त फिर मैं होगा, दो सजाएं दूंगा, एक दुनिया में मईशत तंग कर दूंगा, मरने के बाद अंधा खड़ा करूंगा। कहेंगे अल्लाह दुनिया में मेरी अखा सन, मैं इलेक्शन भी लड़ता सा, मैं MPA बना, मैं काउंसलर बनया, मैं चेयरमैन बनया, आज मेरी अखा कितने गई। अल्लाह कह के दुनिया तो तेरी अखा है सन, लेकिन तेरे सामने मेरा कुरान आया, मेरी आयात आई, तू अन्ना बन गया, नबीना हो गया से। तेरे सामने आया यूहन नबी कुल अज़वाज का वबनाती का वनिसाइल मुम
ऐ मेरे हबीब अपनी बीवियों को कह दो, अपनी बेटियों को कह दो और उम्मत की औरतों को कह दो, जब बाहर निकले तो किस तरह निकलना, चादरा पाक। असियां ना वलीमा रात नूं रखना क्योंकि लाइट वाहवा पैंदी है, लाइट वाहवा पैंदी। मेरा भी ये हाल है, आपका घट कोई भी नहीं है, कोई सड़कां ते कर रहा कोई मुझे बताओ है जी। वो इस्लाम तालबान वाला नहीं चाहिए जरा औरतों महदूद कर दे, और बगैर तो इस्लाम तालबान वाला को वखरा इस्लाम है। तालबान यही कहते हैं कि उदखुलू फिस्सिल में काफा, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, जो चीजें हराम है, जिन चीजों से वुजू नहीं होता, जिन चीजों से गुस्ल नहीं होता, वो भी ना कोई बेच सकता है ना खरीद सकता है। नौ बारिश वाले पाबंदी लग दी है क्योंकि गुसल साडा तो वैसे नहीं ना होता, सत जाने जमले बंद पुछो गुसल तो फस कि एक बंद ने पूछा गुसल किवें करना, उन्हें कहा पता अपनी शर्मगा धो लेना, गल्ला मौलवी करे बाद मौलवी यह जे ना गल्ला करा बड़े खुश रहे, जो मौलवी फजल मान साहब ने उन्हें मुकद्दर की गल्ला करवानी। अज मौलाना हबीबुल्लाह दरखास्त इस इंटरव्यू दे रहे थे, उन्हें कहा कि सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तुहीन हुई है, तुमने रोड बंद नहीं किया, और तेरे दो MPM ने फट कर रखा, रोड बंद कर दो, तुम्हारे दिल में सैयदना अबू बकर की इज्जत नहीं है। सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस्लामाबाद में भौंका गया, कराची के अंदर भौंका गया, हर लाहौर के अंदर भौंका गया, आप नहीं बोलते तो मेरे दोस्तों ये मदारस दीन की छौनिया, इन्हें कोई मिटा सकता है? इन्हों के अब्बे ने बरतानिया ने कितने बाद शहीद किए थे पता आपको? सारे इकट्ठे किए जाना तो एक आलम का मुकाबला नहीं कर सकते, उस वक्त के आलम सारे मौलवी इकट्ठे कर लो, सारे पीर इकट्ठे कर लो, उस वक्त के एक आलम का मुकाबला नहीं हो सकता। 70,000 उलमा को दरख्तों के साथ लटका करके शहीद किया था, जमीन के अंदर गाड़ करके ऊपर गई छोड़ करके खूनखार कुत्ते छोड़े गए थे, के बांध करके उड़ाया गया था। ये ये नहीं ना सुनना चाहता होना, यह ना होना कोई नाथ खान है, ये ना तो पसंद करता है। अच्छा पसरूर प्रोग्राम से हकीकत बाल खातवानी साहब दामत बरकात उमड़ा ने उन्होंने भैन कवाली की चंगी चंद है चंद जो उसका अकीदा सही है, जो सही काम कर रहे हैं, वगर ना अल्लाह ही माफी दे, बस जो कुरान ने कहा वही हो रहा है। तो मेरे दोस्तों 70,000 जब सब शहीद हो गए, मौलाना कासम ननौती रहमतुल्लाह अलैह को अकल इस्लाम ख्वाब में मिले, कहाँ मिले? ख्वाब में मिले, कहा यहां मदरसा बनाओ, ओए पिंड वाले सारे जो नाम तुर के देने हैं, गल सही होंगे, गुस्सा बड़ा लगता, मैं ना तो नहीं रहा ही इतने होंगे, बड़ी मजे की गल है। असं बच्चिया मदरसे भेजने क्योंकि किसी के घर तुर जाने, तो मुंडे मुंडे कितने भेजने कॉलेज, पंजाब कॉलेज, अलैड कॉलेज, तो कुड़िया कौड़ी ती को भेज छोड़ो, शबीरा को भेज छोड़ो, क्योंकि तो किसी घर जानी है ना। मौलाना कासम ननौती रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब के अंदर अकाली सलातु असलाम ने इशारा फरमाया कि कासम यहां पे मदरसा बना, यहां पे मदरसा
बना शायद ना देवबंद से शायद की ना सी देवबंद दरा अनार दा दरख्त सी हजरत एक तालब इलम लैके बह गए एक तालब इलम लैके बह गए उसका नतीजा की निकलिया आज पूरी दुनिया के अंदर जो जहाद हो रहा है कौन कर रहे हैं उलमाए हक जो इस्लाम की अशाद हो रही है कुरान की तबलीग हो रही है हदीस पढ़ाई जा रही है कौन कर रहे हैं उन्हें आखा जी मुख जान गए ये मुख दे हक मुकन वास्ते नहीं आया मेरा आका ने फरमाया कि मेरी उम्मत का एक तबका हमेशा हक पे डटा रहेगा मसाइब बर्दाश्त करेंगे सब कुछ होगा कुछ लोग उनमें से निकल जाएंगे उनकी वजह पे भी असर नहीं आएगा वो चलते चलाते हजरत ईसा अलैहि सलाम का जाग साथ देंगे और इंशाल्लाह ये होना है मत समझो कि मैं सन 90 की गल 91 की गल जो शाकर इतने मंडियाले रुकया लुकया रहा उन्होंने हकलवाद को फांसी देनी उन्होंने कहा फड़ो सारे साढ़े को मौली साहब अब्दुलवाद साहब रगबी टीचर ने सीओ वाले पुलिस ने उन्होंने पूछा मौली साहब सिपाही साहब ने नहीं अलहमदुल्ला मैं तो तबलीगी जमात का हूँ लेकिन वही बड़े बेईमान होंगे उन्हें कहा हजरत देवबंदी है अलहमदुल्ला गड्डी में अलहमदुल्ला गड्डी बहुत देवबंदी चाहिए तू तबलीगी जमात है ता भी तू ठुवे जे तू सिपाही साहबा ना फिर भी ठुवे तुहाडे कोलों सारे कुफर नूं डारे तो मेरे दोस्तों 70,000 को शहीद किया लेकिन आज पूरी दुनिया के अंदर कौन काम कर रहे सुन्नते मिटने लगी खड़े हो गए कौन तबलीगी जमात वाले सुन्नतों को जिंदा करो खत्म नबूवत पे हमला किया काले ने इलाम का दिया नहीं आगे कौन आया अताउल्ला शाह बहारी कौन आया अताउल्ला शाह बहारी सहाबा पे हमला हुआ पहले भी उलमा काम करते रहे लेकिन वो भी किताबें लिखते वो भी किताबों में जवाब दे देते तो मेरे दोस्तों मेरे अकाली सलातु वसलाम ने फरमाया कि दूसरे अंबिया से अल्लाह ने मुझे अलहदा कुछ चीजें अता की हैं उनमें एक ये भी है कि अल्लाह ने मुझे रोब दिया है क्या दिया रोब दिया और वो ही रोब साहबा में था ना आपको पता है किला फतह नहीं हो रहा था साहबा बैठ के असी तो कभी सोचे ही नहीं ना असी तो बड़ा करेंगे मौलवियों से गुस्सा कर लेंगे मैं करतारपुर जमा बनाता सा मैं रोड जाके खड़ा हो गया बस के इंतजार उ कुछ लोग पहले खड़े सन रेल लेट सी एक बाऊ आंदा वेखो जी एक तो मौलवी लैके बह गए ने मौलवी लैके बह गए ने कोई अजान 2 बजे देता कोई 2:30 बजे देता मैं बाबू जी मेरी गल का गुस्सा नहीं करना रेल तेरी माँ अजान ना चलती है ओ लेट रेल है तू मौलवी को कह रहा है लेकर याद रखो अब वो मौलवी नहीं है मैं दौड़िया था ढिली पुल से खलोता ना तो पुलिस वाले सानू फड़ लिया एक सिपाही कह लगा वाल डरो मौलवी ने कहा मौलवी का कीमा करना मैं शाह जी ये मौलवी कीमा करने वाले ने ये मौलवी और जिन्ना चिर घंटा मेरा डॉक्टर साहब मेरे को गलती होगी मैं थानू नहीं गया और मैं कहा ये वो मौलवी नहीं है ये कीमा करने वाले हैं ये जो कहते हैं करके दिखाते हैं इन्होंने एक तारीख है हर दौर में हक का अलम लहराने वाले उलमाए हक है और इंशाल्लाह क़यामत तक
जब ईसा अलैहि सलाम आएंगे उन्होंने साथ नाल वे नहीं होने, एक मदरसा बना। आज पूरी दुनिया के अंदर जो भी बड़ी जामिया मस्जिद है वहां पे आपको खतीब कौन नजर आएगा? उलमाए हक, उलमाए हक नजर आए क्या? आपके अल्लाह ने इस दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी ली है, मैं भी हिफाजत करनी है। जिदी हिफाजत अल्लाह करे उन्हें कोई मिटा सकता? इन मिटाने वाले मिट गए, मिटेंगे नहीं मिटे? किधर गया पुत्र, किधर गया आयो, किधर गया चुनेजो, किधर गया मुशर्रफ? सबसे बड़ा जो ताकतवर था अपने बालू से मुखे मुखा दिखाता मुक्का, शबाश ही नहीं। जो बनाई ना अदालत दस गद्दी दी इन्हें सारे जजा की इफ्तार पार्टी की, उन्होंने कह लगा इन्हों सजावान दो, बच्चे हलाल दे भी होंगे ने। एक जज बोल पाया, उन्हें कहा गुनाहगार या बेगुनाह? कह लगा सारे ने, उन्हें कह दिया शरीफा, शबाज शरीफ ये बैठे तो नहीं आवे, तुसी नहीं लगते, तुमने हमें परेशान किया। हर आलम हाफिज के पास आके पुलिस वाले पूछते थे तेरे बेदवा कितने आए थे, बंदा पूछे बस तू हम दूजा रिश्ता देने आलू, तेरे भाई कितने ब्याह देने, तेरिया मशीरा कितने ब्याह देने, पूछते सामना सामू तो पूछते सन, जेड़े पछाते सन आज उन्होंने अदालत जलील होंगी फिर दी है। मरियम नवाज अदालत जलील होती फिरती है, जेल जलील होती फिरती है। हमने कभी नहीं कहा था कि हमारे सेल का पंखा नहीं चलता है, हमें चारपाई नहीं मिली है, हमारा कमरा अच्छा नहीं है, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। हम बाइज्जत जेल में भी रहे, बाइज्जत बाहर भी आए, और प्लेटा खराब हो गई ने, हैदरी को तुमने गिरफ्तार कराया, उनकी प्लेटें खराब नहीं हुई थी? आओ ना मामा सामने आके मुकाबला करो। तो याद रखो ये वो जमात है मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह ने ख्वाब के अंदर अकाली सलातु वसलाम ने फरमाया कि यहां बैठ के पढ़ा। अभी कच्चा मदरसा था, वैसरे हिंद आया, उसने पांव मार के कहा कि ये कच्चा कमरा नहीं है, ये कुफर के खिलाफ किला है। तो हजरत नदौतवी रहमतुल्लाह अलैह ने बानिए दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी। ख्वाब दे विच नानोतवी नू साईं मदनी खुद फरमाया है, हाथ अपने नल दीन दा बूटा देवबंद दे विच लाया है। ओ ख्वाब दे विच नानोतवी नू साईं मदनी खुद फरमाया है, बूटा देवबंद दे विच लाया है। देवबंदियां ने मदनी दी उस गल दा भी मुल पाया है, जुल्म सितम दे दौर दे विच भी हक दा दीप जलाया है। ओ देवबंद दा तारीख दे अंदर हर किरदार नराला है, सौरभ दी असलाफ मेरे दा हर शाहकार नराला है।
मेरे दोस्तों, बड़े ताकतें आई इन मदारिस को मिटाने के लिए, उलमा को रास्ते से हटाने के लिए, लेकिन ये हटे नहीं, अना हटेंगे। मैं ना पासे ने जो तकरीर की थी ना ढोडे पिछले हफ्ते की गल, औरतों कह रहे थे और ये औरत ना स्कूले उन्हें कहा बकवास ना कर। प्रिंसिपल ने कहा उनकी पत्नी को रिश्तेदारी है पासे नाल, उन्हें कहा ऐसे मेहमान आते रहेंगे, उन्हें कहा ऐसे मेहमान आने के लत्ता ना तो जान के बगैर लत्ता तो इनिया लत्ता तोड़ के भेजा गया। मेरे दोस्तों, ये फितनों का दौर है, ये मदारस की वजह से हम बचे हुए हैं, वरना साढ़े काम जड़े हो तो सारे आज भी जाए तो कल भी जाने वाले। मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जब मैं देखता हूँ हालात तो कहता हूँ आज ये अज़ाब आ जाना, जब मैं मदारस को आबाद देखता हूँ तो मैं कहता हूँ नहीं आएगा। याद करिए रहमत है, एहसान कर बच्चों का, इनको वैसे ना समझो। असि दो रोटियां देने को बड़ा एहसान करने, ये मेहमान आने रसूल है, हम समय समझना चाहिए कि इनकी वजह से अल्लाह हमें रिजक दे रहा है। ये जो बच्चे हैं इनकी वजह से अल्लाह, एक कोशिश करो बच्चिया नहीं पढ़ाओ, बच्ची ना पढ़ाओ, मुंडे नु कमिश्नर बनाना है, SHO भर्ती कराना है, डायरेक्ट AC बनाना है, बच्चिया जड़िया ने उन्होंने मदर से भेजना है, पढ़ाओ उनको भी दीन सिखाओ, लेकिन बच्चों को भी पढ़ाओ। मेरे आका ने फरमाया क़यामत वाले दिन हाथ से कुरान जो है उसके वालदेन के सर पे ऐसा ताज पहनाया जाएगा जमीन से आसमान तक रोशन हो जाएगा। लोग पूछेंगे अल्लाह कौन लोग ने, कोई वली ने नबी ने, अल्लाह कहेंगे तू तो DC बनाने वास्ते पंजाब कॉलेज भेजा सी ना, इन्हें मदरसे दाखिल कराया सी, आज मैं इन्होंने एजाज दिता कि आज मैंने इनके माँ बाप के सर में ताज लगाया है कि इनका ये मकाम है, क्योंकि कुरान ऊंचा है, कुरान सबसे बड़ा है, कुरान सबसे आला है, कुरान वो किताब है, इसे हाथ लगाना भी सवाब है, इसे देखना भी सवाब है, इसे पढ़ना भी सवाब है। तो मेरे दोस्तों, मरने के बाद पता चलेगा कि कुरान का इजाज क्या है। अल्लाह हाफ से कुरान को कहेंगे हाफल, मैंने मुफ्ती के लिए ये जन्नत रखी है, फलां के लिए ये जन्नत रखी है, फलां के लिए जन्नत रखी है, तेरे लिए मेरे पास जन्नत का हदू दरबा नहीं है। तू कुरान पढ़ना शुरू कर दिया लफ्ज़ों से, वंदास तक पढ़ता चला जा और जन्नत के दर्जों पे चढ़ता चला जा, जहां बात कुरान की वंदास खत्म होगी वहां तेरा मकाम और शान खत्म होगा। अल्लाह हमें कुरान के साथ मोहब्बत करने की, सिर्फ कुरान की कसम खान वैसे नहीं, ये कुरान मेरे दोस्तों, अज एक आदमी आज मैं 10 बच्चे चाहे मैं कहे वास्ते घर को, मैं तो नहीं कुरान पढ़िया था, अभी सिर्फ कुरान समझ लिया कि मुर्दे बचाने वास्ते, जिंदगी के अंदर तो उन्हें कुरान में मनिया नहीं, कुरान ने कहा नमाज पढ़ो उसने पढ़ी नहीं, कुरान ने कहा झूठ ना बोलो उसने छोड़ा नहीं है, कुरान ने कहा कम ना तोल उसने कम तोलना छोड़ा नहीं है, कुरान ने कहा मिलावट ना कर मिलावट करनी छोड़ी नहीं है, कुरान ने कहा जुलम ना कर जुलम छोड़ा नहीं है, कुरान ने कहा हया कर हया किया नहीं है। बने तो बाद पढ़ना की फायदा उन्हें, हदीस में लिखा है ना कि बाद कुरान पढ़ने वाले ऐसे उन पर कुरान लानत करता है। जब कुरान पढ़ने वाले झूठ बोलेगा तो क्या है? तो मेरे दोस्तों, अल्लाह से दुआ है,
कि अल्लाह इस मदारस को, इन मदारस को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की ता फरमाए, और हमें भी अल्लाह ताला अपने बच्चों को, बच्चियों को कुरान पढ़ने पढ़ाने की तौफीक ता फरमाए, और सही मानों में हमें मुसलमान बनाए। ऐसे दौर के अंदर मेरे आका ने फरमाया कि जो एक मेरी सुन्नत को जिंदा करेगा 100 शहीद का सवाब मिलेगा। और शहीद भी है चिमिंडे वाले नहीं, ओहद बदर वाले, ओहद एक सुन्नत को जिंदा करेगा। अभी सुनता मटाने याद रखो, नंगे सिर फिरना भी गुनाह है। हदीस चाहता है कहना क्यामत दिन पूछना है उन लोगों नंगे सिर फिरता है, तेन शर्म नहीं आई? सानू अंग्रेज कंजर दस गया भी नंगे सिर फिरो ना। पहले हम अपने बादशाह देखे, जितने भी हमारे बादशाह मुसलमान थे, हरामियों को छोड़ो, उनके सर पे अमामे असर के नहीं सन। मेरे दोस्तों, हर छोटी से छोटी बुराई से बचो और हर छोटी से छोटी अच्छाई करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। वह आखिरी दावा।